Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you all students? Today I will teach you Arabic GK chapter number 4 बर्ड्स नेम। देखिए अरबिक जीके चैप्टर नंबर 4 में हम आपको बर्ड्स नेम लर्न करने के लिए दे रहे हैं। बर्ड्स को अरबिक में क्या बोलते हैं? अत्तुयूर। ओके, तो फर्स्ट बर्ड्स नेम फर्स्ट क्या है? बत्ततुन, बत्ततुन डक, गुराबुन क्रो, दीकुन कॉक एंड दजाजतुन हैन। ओके, बत्ततुन डक, गुराबुन क्रो, दीकुन कॉक, दजाजतुन हैन। फिर से पढ़िए मेरे साथ, देखिए बत्ततुन डक, गुराबुन क्रो, दीकुन कॉक, दजाजतुन हैन। ओके, ये आपको बर्ड्स नेम लर्न करने हैं। ओके, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।